I've been on my grind. Working 5 to 5 just to keep me fly. I've been getting high, you know, super high. I just wanna ride into the distance on a super bike. Yeah. I've been on my grind, please don't kill my vibe. Working 5 to 5 just to keep me fly. I've been getting high, you know, super high. I just wanna ride into the distance on a super bike. Super bike on a super bike. Yeah, ride into the distance on a super bike. Hey everyone, my name is Dhruv and welcome back to the channel. And I'm pretty sure you must be very excited for the review of the product जो है हमारी Oxtus की bash plate. पर nevertheless मैं आपके लिए एक और चीज surprise में लेकर आया हूँ as an additional thing. Every YouTuber and every video creator on YouTube जिसने Oxtus की अपनी bash plate review करी है, आपने वो जरूर देखा होगा. लेकिन इस वीडियो में होने वाला कुछ जरूरी, कुछ धमाकेदार एंड कुछ स्पेशल. सो हियर ऑन अ वीडियो कॉल एंड टू जस्ट टॉक टू यू ऑल, देयर इज अ वेरी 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 स्पेशल पर्सन. सो फॉर एवरी वन ऑफ यू, आपके दिमाग के अंदर सवाल आते होंगे यार कि Oxtus आया कहाँ से, है कहाँ से, ये क्यों है, कैसे है, कब से है. इन सारी चीजों का जवाब आपको वीडियो शुरू करने से पहले देना ज्यादा जरूरी है टू नो मोर अबाउट द प्रोडक्ट. सो इन सब का जवाब देने के लिए आई वेलकम अ वेरी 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 स्पेशल पर्सन टू माई चैनल, दैट इज मिस्टर आदित्य, द ओनर ऑफ Oxtus. यस, सो उनके साथ वी विल कनेक्ट थ्रू अ वीडियो कॉल. सो ऑन अ वेरी स्पेशल नोट ऑफ बी यू, create new, let's get started with the video. So guys, as I have promised you that I'll introduce you to a very special person in the making and who is the owner of Oxtus India, and here he is, Mr. Aditya. Hello guys. So he is from Kolkata, the company is permanently based in Kolkata, and jitne bhi aapne hype suni hai Oxtus bash plate, the best bash plate available in India, he is the owner, and you can ask anything you want in the comment section below and I will refer him and answer your questions. Start with the first question, Aditya, that did the idea get into your head? No one in the country has created such a good thing with a good fitting. How did this came across your mind? No, I used to do a lot of touring. Mostly I have a Royal Enfield also, like you. Okay. Wo motorcycle lekar ke I have been all through India. Okay, and I have uploaded some vlogs in YouTube. I have a YouTube channel though, I don't use it much, but then I used to upload vlogs on there. Okay. So when I was in Leh Ladakh, I had a small accident with my bike. Uh-huh. And the thing is that there were rocks. So the thing is that my engine, I got with an accident that I somehow the engine got damaged. Bash plate is something, it is usually there with adventure class of motorcycles. Yeah. Royal Enfield ka Himalayan ko dekh lo, ya sabse jo expensive ya sophisticated jo touring motorcycles hai. For example, BMWs में भी आपका bash plate आएगा. Yes. और in India, touring guys use Royal Enfield. Yes. हाल ही में Himalayan आया, तो मैंने देखा कि मुझे जब चाहिए तो मुझे market में मिला नहीं. और तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं अपने खुद के motorcycle के लिए बनाऊं. तो मैंने तो ये दोस्तों को दिखाया तो उसको भी बहुत अच्छा लगा. तो मेरा जो riding friends है कोलकाता में, तो वो लोग भी बोला कि मेरे लिए भी बनवा के. So that's how it all started. के demand बढ़ता गया तो मैंने फिर अपना ये company start किया. Yes. Technically ये idea था behind. So basically for market. Yes. This has been an absolutely hit because when people are aware of your brand, that means this is completely authentic and a very useful product. And I also want to ask that do you also get these bash plates in local markets or something, or is it only available at your website and at Moto Store India for now? This is only available through my website of now for the original product. We used to sell on Amazon, but because of some problems we have stopped. Yes, of course. We have had a tie up, me and Aditya, for you all. Oxtus के जितने भी लवर्स हैं, जितने भी जानने वाले हैं, जिन किसी को भी बैश प्लेट्स चाहिए, आई वॉज आस्किंग दैट यू हैव लॉन्च्ड योर प्रोडक्ट एट अ वेरी नॉमिनल प्राइस. सो फॉर मेनी ऑफ पीपल हु आर सेलिंग द स्टेनलेस स्टील बैश प्लेट्स इन न्यू दिल्ली, दोज आर द कंप्लीट बैश प्लेट्स फ्रॉम फ्रंट टिल द एंड, लाइक दैट हिमालयन, दे आर सेलिंग इट फॉर 2500 रुपीज प्लस. व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन योर मटेरियल एंड देयर मटेरियल दैट दे आर सेलिंग? एंड सी, दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन. आई टेल यू. Yes. See, the thing is that people usually do two things. We
when it comes to manufacturing. Now there is a R&D fixed cost, right? Yes, of a particular product. So they can anticipate that we are going to sell limited amount of products because the demand won't be that. So we price our product accordingly so that the R&D cost gets covered up. जो 2 लाख रुपए का मोटरसाइकिल खरीदेगा आज मेरे वो 10 लाख रुपए का मोटरसाइकिल खरीदने का वो सोच नहीं रहा, उसका उतना बजट नहीं है. तो प्राइस ही होना चाहिए कब कौन से कस्टमर की बेस रेट, क्योंकि लोग जानना चाहते थे कि वो प्रोडक्ट जो यूज कर रहे हैं वो बेसिकली आ कहाँ से रहा है. बहुत सारी अलग चीजें करता हूँ, आदित्य ने भी सेम अपनी बाइक के साथ एक्सपेरिमेंट्स किए एंड द प्रोडक्ट इज हियर एंड देयर वुड बी अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो वेयर यू विल गेट ऑल द डिटेल्स ऑफ द प्रोडक्ट. आई थैंक यू सो मच आदित्य फॉर ज्वाइनिंग द कन्वर्सेशन. एंड गाइस, थैंक यू. मैं आपके चैनल में ये चीज बताना चाहूंगा कि ताकि आप लोगों का जो व्यूअर्स है कुछ मिसकंसेप्शंस है बैश प्लेट के बारे में वो मैं क्लियर करना चाहूंगा. Yes. है कि रॉयल एनफील्ड का अपना बैश प्लेट है, ठीक है, जो आप क्लासिक में लगा सकते हो वो सिग्नल मॉडल के साथ एज एन एक्सेसरी आया. तो क्यों वो लोग एक थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरर से बैश प्लेट खरीदेंगे और वो बहुत महंगा आता है. पहला आप जब दिक्कत ये आता है आपको चूज करना पड़ता है कि आप लेग गार्ड बाइक में लगाओ या बैश प्लेट लगाओ. यस यस यस. और वी हैव टू पुट दैट रॉड वन लेग गार्ड विद दैट. सो गाइस, आई होप आप सबको ये छोटी सी कॉन्वर्सेशन काफी अच्छी लगी होगी. आई रिक्वेस्टेड आदित्य एंड अ वेरी very very special thank you for him and making it first time on YouTube to talk with the owner of Aux Dust jiska product use karte ho and aap mein se kafi log kar rahe honge. Aap sabke liye ek surprise to ye tha and dusra surprise hoga video ke end mein. Bro, give us the coupon code and some discount and something free. Of course there are discounts, there are goods and stuffs free in the end of the video. Let's get started with the day and with the video. Crack flows and I spit bars from a young boy. I had big dreams on them back roads and them shit cars. Now I grind daily, I get pee. Fake guys don't respect me. Same goes, there's no fake bros in my circle, they're all real G's. Real dogs and they feel me cause they've been there when it's got peak. And they buy drawers if I've got weed and they back case if I've got beef. Like whoa, shit just got real, man flew past, he's on one wheel on that super bike and that super hype. He's like Superman, where's the crypto? One love to my bros with me on the road. Grinding with that pouch and over the cold. Yeah. Brothers got the loud if you need a smoke. Promise that I'll take them off the roads if I ever blow. Yeah. I just hold the clutch and kick it, flick it, spin it. All the man them kill it. Got the Cali, let me bill it. Got this money, we keep racing, we won't stop until the finish line. I want a super bike to drive into the distance. Like, I've been on my grind. Working 5 to 5 just to keep me fly. Can you hear it? इतनी तेज बारिश आ रही है, इतनी तेज हवाएं चल रही है, मतलब आई जस्ट कांट इमेजिन. बाय सीइंग दिस यू कैन जस्ट इमेजिन कि कितनी बुरी बारिश आ रही है. एंड ये देखो हमारा क्या हाल हो गया. कल आपने खड़े हुए देखे थे पूरे, कल जब मैं पतंग उड़ा रहा था कितना बढ़िया मौसम था यार. एंड इस टॉप बॉक्स ने आज बहुत मदद कर दी. इस आपको अंधेरे में दिख नहीं रहा होगा जो आपने मेरी बाइक पर देखा था यार. वीडियो के अंदर कोई कमी लगे तो ज़रूर बताना. एंड अभी वीडियो एंड नहीं हो रही, वीडियो एंड लास्ट में करूँगा मैं. एंड आपको कुछ बहुत ज़रूरी टिप्स देनी है इसको इंस्टॉल करने के लिए ताकि आपका ये बहुत आराम से इंस्टॉल हो जाए. मतलब जो दिक्कत मुझे हुई है वो दिक्कत आपको ना हो, ऑब्वियसली यही पर्पज़ है एक वीडियो बनाने का. एंड बारिश थोड़ी सी हल्की हुई है एंड हवा भी थोड़ी सी हल्की हुई है अभी. Man get kicked like Van Damme with a gangbang and that's bad fam. Superbike is all black fam, it's like Batman. Yeah, burning rubber on the road. Yeah, can you see me through the smoke? तो अभी यहाँ पे मस्त गाने वाने लगा दिए हैं. यहाँ से देखा जा रहा है फुल मौसम. वहाँ पर टाइम लैप्स बन रहा है जो आप प्रोबेबली देख लोगे या देख लिया होगा, वो मैटर करती है. एंड आई एम लविंग दिस क्योंकि इतना काम करने के बाद दिस इज कम्प्लीटली रिलैक्सिंग. ओ माई गॉड, बारिश भाई साहब अब जाकर रुकी है. इट्स 8 PM इन द नाइट एंड टेम्परेचर हैज़ गॉन वेरी लो.
दिल्ली वाले यार अपने बहुत मतलब मजे कर रहे होंगे क्योंकि इतना ठंडा मौसम है, इतनी लाइटनिंग हुई है आज, मुझे सामने इतनी बिजली कड़कती हुई दिखी है। इसके अंदर मुझे आपको जो कुछ पॉइंट्स बताने थे वो मैं करूँगा कल सुबह कंटिन्यू। तो टिल देन आपसे मिलते हैं कल टुमारो इन द मॉर्निंग। जिस दिन ये ब्लॉग आएगा उसी दिन वो पार्ट शूट करना पड़ेगा ड्यू टू द रेन, बारिश ना तो हम ऑलरेडी शूट कर चुके होते। So this is the very next day and it is a very bright and sunny day in New Delhi and quite very hot. Bike ho chuki hai ready. Isse pehle aap sabne kuch cinematics dekh rahe the ki bike hui kaise thi ready. कोई भी वर्कशॉप खोली नहीं है, कोई भी कुछ नहीं है। मैंने पकड़ा है अपने लोकल मैकेनिक को, उसने मांगे सिर्फ 70 rupees फॉर द इंस्टॉलेशन। छोटा शहर होगा जहाँ पर कम लेबर होगी, वहाँ पर 50 rupees में भी कोई लगा देगा एंड दैट इज़ नॉट अ बिग कॉस्ट एट ऑल। स्टिल आई गिव हिम 100 rupees बिकॉज इसके अंदर लेग गार्ड वगैरह उतरा था। वी आर नॉट यूजिंग अ लेग गार्ड, वेल एंड गुड। स्ट्रेट पाइप यूज़ कर रहे हो दैट इज़ ऑल्सो वेल एंड गुड। एंड जस्ट इग्नोर माई हेयर बिकॉज आई एम वेरी अनग्रूम्ड राइट नाउ, हवा बहुत तेज चल रही है, बाल बहुत बड़े, माइंड दैट। ओके, लेट्स स्टार्ट विद एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस एंड इसके अंदर चैलेंजेस क्या क्या फेस करने पड़े या फिर कोई चैलेंजेस आए या नहीं आए। पहली बात एडवांटेज की हम बात करें, एडवांटेज ही एडवांटेज है फॉर द पीपल जिनके यहाँ पर बहुत सारे रॉक्स हैं या जिसके यहाँ पर बहुत सारी लोग लाइफ इंश्योरेंस भी इसलिए करवाते हैं ताकि कुछ होए तो फिर बच जाए, यू नो व्हाट आई मीन। तो फिर ये भी इसकी तरह एक एज अ लाइफ इंश्योरेंस वर्क करेगा। आपके इंजन जो बेस है वहाँ पर जो उसका चेंबर होता है जहाँ पर हमारा कंप्लीटली ऑयल फिल्ड होता है, हमारे सारे पार्ट्स होते हैं वहाँ, उसको वो बचा के रखेगा पूरी तरीके से। तो मेरा तो ये मानना है सो इन्वेस्टिंग दिस स्मॉल अमाउंट इज नॉट अ बिग डील फॉर दिस टाइप ऑफ बाइक्स। तो फिर इसका जो प्राइस है वो भी काफ़ी नॉमिनल है, तो इसलिए मुझे ये डिसएडवांटेज लगा नहीं। दूसरी चीज़ कि ये चीज़ ना हमारे जो जैसे देखोगे ब्रेक पेडल है, ब्रेक पेडल से भी ऊपर है। तो एडवांटेज दूसरा ये है कि ये चीज़ ऊपर रहती है बेस से, सो दिस इज़ वेल एंड गुड। तीसरी चीज़ इसके अंदर सारे होल्स हैं एंड इसके अंदर जितने भी ऑयल की एंड ड्रेनेज सिस्टम्स हैं ये सारे बने हुए हैं, दिस इज ऑल्सो वेल एंड गुड। एंड द फोर्थ थिंग दैट आई लव द मोस्ट एंड appreciate the most and a big thumbs up for Ox Tusk for making this thing, that इसकी जो फिटिंग है guys, इसकी जो फिटिंग है वो इतनी fabulous है that it fits perfectly as Aditya also stated that इसकी R&D होती है product की, so this is the reason fits so perfectly। इसको लगाते कैसे हैं, इसको लगाते ऐसे हैं कि इसके जो front clamps हैं वो लग जाते हैं हमारे leg guard वाले hole पर and इसकी एक पत्ती है जो लग जाती है हमारे इस नट पर फ्रॉम इनसाइड। सो दिस वाज द सिंपल इंस्टॉलेशन ऑफ दिस थिंग। ये बड़ी आराम से फिट हो गई है एंड अपनी बाइक हो गई है प्रॉपर तरीके से सिक्योर। पर आपका बाइक चालू देखो कितना, एंड आप काफ़ी लोगों का ये कंप्लेंट होगी कि यहाँ पर एक बैश प्लेट लगी होती है, क्या बैश प्लेट लगने के साथ जो सामने वाले जिस पर क्लासिक 350 एनग्रेव्ड होता है क्या वो चीज़ लगने के बाद ये लग जाएगी? नहीं, वो चीज़ काटनी पड़ेगी नीचे से। तो आप ये वाली वीडियो देखो इतने हमारे जैसा कोई ही होगा। अब ऑक्स टस्क की तो लग गई है लेकिन हम इसको भी कहाँ छोड़ेंगे, हम इसको क्या करेंगे, इसको यहाँ लगाने के लिए हमें इसको यहाँ से काटना पड़ेगा। फॉर ऑल द पीपल जिन लोगों ने ये ली है एंड ये लगा रखी है वो भी ये लगा सकते हैं, बस आपको किसी वेल्डिंग शॉप से 50 rupees देकर इसको यहाँ से कटवा देना है ऐसे एंड इसको कर देना है यहाँ पर फिट। तो मैं इसको लगा के ऐसे सामने से लगा दूंगा, सो अपना इंजन जो है वो सामने से भी प्रोटेक्टेड रहेगा फ्रॉम ऑल द स्टोन्स एंड ऑल, एंड जो जगह है वो भरी भरी रहेगी। आई होप आप सबको इस वीडियो से ज़्यादा क्लियर हुआ हो कि ये इसके साथ कैसे लगेगी। वो मैं काट दूंगा उसको, बीच में से हम जुगाड़ू आदमी है, लेकिन फ्रंट से ज़्यादा आई वॉन्ट माई इंजन टू बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम द बॉटम, सो मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता हूँ वहाँ पर अगर मेरे पास वो काटने का ऑप्शन नहीं होता। आप किसी भी वेल्डिंग या फिर कटिंग की दुकान पर जाओगे वो आराम से आपको करके दे देगा। डिसएडवांटेज तो मुझे फिलहाल कोई लगा नहीं। डिसएडवांटेज एक हो सकता है कि इसका जो वेट है वो थोड़ा सा बढ़ गया बाइक का 2 kilo। अब लोहे में लोहा ऐड कर दोगे तो फाइक क्या इतना ही फ़र्क पड़ जाएगा। वैसे भी अपनी जो बाइक है वो कम्प्लीटली मेटल है तो इतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। मुझे वेट में थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है बिकॉज मेरी जो रैक है ये ऑलरेडी 4 kilo की, इसके ऊपर टॉप बॉक्स, इसके ऊपर रैक, इनमें से 3 से 4 kg बड़ी आराम से बढ़ चुका है मेरा, तो फिर आई कैन कॉम्प्रोमाइज़ ऑन डैट। हाँ, सो नाउ इट्स टाइम टू कम टूवर्ड्स द चैलेंजेस दैट आई फेस इंस्टॉलिंग दिस। तो इसके अंदर कंडीशन वाइज हम चलेंगे एंड आपको बता दूंगा कि इंस्टॉलेशन के वक्त ध्यान किन चीज़ों का रखना है। सो जो आगे दो इसके अंदर हिंजेस लगते हैं जो हमारा लेग गार्ड के ऊपर टच होता है, इसके लिए अगर आपको ये चीज़ लगानी है तो आपको लेग गार्ड का नट निकालना पड़ेगा एंड लेग गार्ड इसका साथ एक नट मिलेगा वो आपको लगाना पड़ेगा, दैट इज़ लॉन्ग आई थिंक। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान से रखना एंड इसको लगा लेना अपने आराम से। द सेकेंड थिंग आई वॉन्ट स्टेट कि इसकी जो पीछे वाला जो ब्रैकेट लगेगा, जो पीछे वाली पत्ती लगेगी इसकी, वो आएगी यहाँ से, जो आपकी ये वाली पत्ती है एक यहाँ पर, ये इसके ऊपर से ही आएगी
एंड लग जाएगी इस चीज़ के अंदर। अब आप देखोगे जो कि ये वाली जो चीज़ है, दिस इज कनेक्टेड टू दिस, इस नट के पीछे आ गई हमारी इस बैश प्लेट की एक पत्ती, तो यहाँ पे गैप बढ़ गया। गैप बढ़ने के चक्कर में यहाँ से गैप कम हो गया, तो इसके पीछे मुझे वार्सल्स लगानी पड़ी थी। सो दिस वॉज द रीज़न, बस इसके पीछे आ गई पत्ती एंड इतनी ही मोटी मैंने लगा दी वार्सल्स, तो फिर इससे ये एडजस्ट हो गया है। सो बस इतनी सी मुझे दिक्कत आई थी, वैसे हर बाइक में नहीं आती है दिक्कत। आई टॉक्ड रिगार्डिंग दिस टू आदित्य एंड ही सेड दैट देयर इज़ नो प्रॉब्लम इन अदर बाइक्स, अदर यूजर डिडंट फेस एनी इशू रिगार्डिंग दिस। अगर आपको आती है तो साइड वाले नट के अंदर एक वार्सल एड ऑन कर देना, दैट इज इट। तो बस एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस एंड दैट चैलेंजेस, ये तो सारे क्लियर हो गए हैं। एंड अपनी जो इंस्टॉलेशन है वो भी कंप्लीट हो गई है फॉर ऑक्स टस्क बैश प्लेट्स। लो गाइस, आ चुकी है वीडियो, लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना इस वीडियो को लेकर। एंड वीडियो पसंद आई गाइस, पसंद आई तो ही सब्सक्राइब विद द बेल आइकन ऑन, बिना बेल आइकन ऑन करे सब्सक्राइब मत करना, सिर्फ बेल आइकन ऑन के साथ ही करना। ओके, सो दिस वॉज इट फॉर टुडे, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग टिल हियर, यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन के अंदर इस प्रोडक्ट का लिंक होगा विद 100 rupees ऑफ एंड अ कम्प्लीटली फ्री शिपिंग फॉर ऑल ऑफ यू। मतलब आप मेरे जितने व्यूअर्स उन सबको मैंने ऑलमोस्ट 350-350 rupees का डिस्काउंट दिला दिया है। सो डोंट वेट अनटिल द ऑफर गेट्स ऑफ, मतलब ऑफर भी है वो लिमिटेड टाइम तक है। अभी मोटो स्टोर से परचेज करो एंड गेट योर बैश प्लेट फॉर योर बाइक्स। बाकी चलते अपने घर पर, गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई, आई एम स्वेटिंग लाइक एनीथिंग, फेस पे से बार बार साफ कर रहा हूँ तो आपको पता नहीं चल रहा है। दिस फॉर टुडे गाइस, मिलते हैं कल वीडियो के अंदर। एंड जो फ्रंट वाली बैश प्लेट मैं काट के लगाने वाला हूँ अपने पुराने वाली, इस पर क्लासिक 350 इनग्रेव्ड था, डेडिकेटेड वीडियो नहीं होगी, साइड बाय साइड किसी में दिखा दूंगा कि दैट आई हैव पुट एंड उसको मैंने कैसे लगाया, ठीक है। बस चलते हैं घर, बाय बाय, टेक केयर, बी यू, क्रिएट न्यू एंड खुशियाँ फैलाओ। आपको पता है ये माहौल कैसा हो रखा है, इसको थोड़ा सा नॉर्मलाइज करो एंड लेट्स गेट। बस आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम बिल्डिंग माई बाइक, बस इतना ही दिमाग के अंदर। आज के ही दिन आप ये वीडियो देख रहे हो जो मैं अभी शूट कर रहा हूँ, हाँ, एंड इट्स डिफिकल्ट। एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, ठीक है, आईडी यहाँ पर आ रही है, फॉलो कर लेना। बाय बाय।